इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे। दोस्तों आज हम सीखने वाले हैं ऑडियो इफेक्ट यानी ऑडियो साउंड इफेक्ट। मतलब अगर कोई घर में कोई फंक्शन होता है, हम किसी जगह तालियों का इफेक्ट देख सकते हैं ऑडियो को पर्टिकुलर जगह पर, या कोई हंसने हंसाने का, या कोई बारिशों का इफेक्ट। ये कैसे हम दे सकते हैं, या कस्टम भी लगा सकते हैं अगर आपके पास ऑडियो फाइल हो 6 सेकंड या 3 सेकंड का। जैसे कि प्लीज़ सब्सक्राइब दिस चैनल, और सब्सक्राइब कीजिए। वो बेल आइकन की बटन टेन टेन आ रहा है, वो हम कैसे लगाते हैं कस्टम में, तो वो कस्टम कर सकते हैं। आज हमने सीखा है हाउ टू एडस इफेक्ट विथ ऑडियो लैब एनी ऑडियो। मगर जब आप पहली बार वो सेक्शन आप ओपन करोगे, आपको 50 MB की एक फ़ाइल डाउनलोड करनी पड़ेगी। तो किस बात की देर, तो मैं हूं आपका दोस्त यासिर नूरानी। करते हैं स्टार्ट आज का ट्यूटोरियल। तो चलते हैं हम ऑडियो लैब में। 470 home screen 1 of 1. Search audio lab. Audio lab. Audio trim audio. ट्रिम भी हमने सिखाया है 3 पार्ट। Mix audio. मिक्स भी बताया है, Merge audio. मर्ज भी, Tag editor. टैग एडिटर भी बताया, Convert/compress audio. ये भी हमने सिखाया है। Record audio. रिकॉर्ड भी बताया, Split audio. स्प्लिट भी सिखाया, Reverse audio. रिवर्स भी सिखाया, Voice changer. वॉइस चेंजर भी सिखाया लास्ट पार्ट में। Add SFX. आज हमको सीखना है एड एस इफेक्ट, जो मैंने प्रोमो में ही बताया है। एड एस इफेक्ट क्या होते हैं, यानी किसी जगह पर Voice add SFX. किसी ऑडियो को तालियों की आवाज़ लगाने या थोड़ा लाफिंग, तो ये कैसे करते हैं हम आइए जानते हैं। Audio पहले lab. नॉर्मली ऑडियो सुनते हैं, तो जो पहली बार इस फीचर को ओपन करके पहले उसको एक डाउनलोड फाइल करनी पड़ेगी 50 MB की। Audio album art audio lab recording _1812 add sound of preparing. पहले इसको वॉइस चेंजर की तरह प्रिपेयर होने दो। Add sound effect save point B up play view effect back music up play button. पहले नॉर्मली सुनते हैं, सब्सक्राइब कीजिए। उसके बाद क्या आ रहा है वो हम नहीं सुन, क्योंकि उसके बाद हम थोड़ा इफेक्ट लगाएंगे, थोड़ा हंसने का इफेक्ट। Beep beep. बीप नहीं, तो Boing boing. ये भी एक है। Boo boo. बू बू, Drum drum. ड्रम, Duck duck. डक, बहुत से सारे इफेक्ट। कस्टम भी ऐड कर सकते हैं अगर आपके पास कुछ 4 सेकंड का ऑडियो फाइल हो या कुछ। Evil laugh evil explosion evil laugh evil हाँ, laugh. लाफिंग लगाते हैं थोड़ा, देखिए। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए Disabled speech feedback. और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ये वीडियो, और कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर Disabled speech feedback. अगर 2 मिनट के लिए कुछ दूसरा इफेक्ट लगाना है, क्या करना है? Evil laugh, explosion, explode, fail, falling, gun, heartbeat, gun, falling, gun, heartbeat, horn, howl, Illuminati, punch, run, पंच का इफेक्ट, जैसे वो लात मारने का, जरा सुन। punch. सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए अपने दोस्तों के साथ, और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ये वीडियो, और कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर बताइएगा। अगर हम वन प्ले करके हम सुनते हैं ये कैसे है। Audio Labric Volley add nav save but Sarah Hunt Illumina heart gun falling evil duck drum boing boop beep applause HS delay view 0 effect balance music slider apply play but audio play button. सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए अपने दोस्तों के साथ, और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ये वीडियो, और कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर बताइएगा। तो आपने देखा ये थोड़ा लग गया। अब कोई दूसरा इफेक्ट डालते हैं। HSV button wave view HSV but applause अपलाउज अगर लगाते हैं, सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए अपने देखिए दोनों ही इफेक्ट लग गए। और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ये वीडियो, और कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर बताइएगा। अगर हम डिलीट करते हैं, इस डिलीट पर जो होम से ऊपर थोड़ा राइट साइड 0 wave view apply beep slider wave view beep boing boo drum duck evil fail falling heartbeat horn howl punch run sad action ghost breathe ghost camp clown denied flash forest बहुत से सारे इफेक्ट heavy हैं। with kung fu bat scream ocean wave rain ocean waves जैसे कोई बारिश का इफेक्ट लगाते हैं, rain रेन। सब्सक्राइब कीजिए,
लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए अपने दोस्तों के साथ और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ये वीडियो और कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर बताइएगा। देखिए बहुत से सारे इफेक्ट डिलीट भी कर सकते, और उसके बाद आएगा एक जगह Super Thunder Custom Save button. सेव, लेकिन सेव से पहले Custom. कस्टम, अगर आपके पास कुछ ऑडियो सेकंड का फाइल है 2-4 सेकंड का, वो लगे जैसे बेल आइकन वगैरह से वो टिंग टिंग, Save उसके बाद button. सेव कर सकते हैं। नॉर्मली मैं नहीं करूँगा। उसके बाद आता है वो क्रिएट बटन, नाम अपना दे सकते हैं। ये थे आज का छोटा सा ट्यूटोरियल, तो आप खुद ही एक्सप्लोर करिएगा कैसे है। और Custom Save अगर आपको button. कोई क्वेश्चन है वो कमेंट सेक्शन में लिखिएगा, वो भी शॉर्ट में नहीं, फुल लिखिएगा, ताकि वो Custom Save हमें button. समझने में आसानी होगी। तो दीजिए नए ट्यूटोरियल तक अपनी दोस्त यासिर नूरानी को इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।